दोस्तों, मुन्ना और मुन्ना की माँ मेला देखने के लिए गए थे। मुन्ना की माँ प्रेग्नेंट थी, इसलिए अचानक से मुन्ना की माँ का जोर से पेट दर्द करने लग जाता है। मुन्ना रोता हुआ एक अंकल के पास जाता है और उससे हेल्प मांगता है। वह अंकल मुन्ना को फोन दे देता है और मुन्ना अपने पापा को जल्दी से फोन कर देता है। थोड़ी ही देर में वहाँ पर एम्बुलेंस आ जाती है और मुन्ना की माँ को अस्पताल ले जाते हैं। अस्पताल में मुन्ना की माँ के साथ कुछ ऐसा हुआ जिसे देखने से पहले अगर आप भी अपनी माँ से प्यार करते हैं, वीडियो को एक लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट में आई लव माँ लिखें। दोस्तों, अस्पताल में मुन्ना की माँ का ऑपरेशन होता है और एक प्यारा मुन्ना होता है।